बात सच्ची है मगर थोड़ी सी कड़वी है। पहाड़ पर चढ़ने वाला व्यक्ति झुककर चलता है, नीचे उतरने वाला व्यक्ति हमेशा अकड़ कर चलता है। तो जो झुककर चलता है वो ऊंचाई की तरफ बढ़ रहा है और जो अकड़ कर चलता है वो नीचे की ओर जा रहा है। अभिमान एक फरिश्ते को भी शैतान बना देता है और विनम्रता एक साधारण से साधारण मनुष्य को भी फरिश्ता बना देती है। इसलिए अपनी लाइफ में विनम्रता को जरूर रखिए, क्योंकि ये आपको ना सिर्फ आगे बढ़ने में मदद करेगी, इसी से ही आपकी दुनिया में पहचान भी बनेगी, है ना।